नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं हैरिसन के न्यू लॉन्च प्रोडक्ट टैंडम बॉक्सेस के बारे में। टैंडम बॉक्सेस जैसा कि आप लोग जानते हैं हमारी किचन एसेसरीज की या किचन बास्केट्स का नेक्स्ट जनरेशन प्रोडक्ट है। तो आज हम इसी का बॉक्स लेके आए हैं जिसको हम अनबॉक्सिंग आज आपके सामने दिखाएंगे। सबसे पहले देखिए कि ये पूरा बॉक्स दिखता कैसा है। ये हैरिसन ने अपने एक तरफ अपना नाम लिखा है, दूसरी तरफ अपना जो उनको न्यू टाइम्स अवार्ड मिला था ये उसको दिखाया है, और दूसरी तरफ अगर आपको कोई भी कंप्लेंट या कोई भी सजेशन देना हो तो उसके लिए टोल फ्री नंबर भी छापा है। ठीक है जी, और ये इसकी पिछली साइड है। ठीक है जी, तो अब हम देखते हैं इसको अनबॉक्स करके कि इसके अंदर क्या निकलता है। ये प्रोडक्ट हम इसको खोला है, ये देखिए। सबसे पहले इसके अंदर निकला है हमारा इंस्टॉलेशन मैनुअल। इसके अंदर आप दोनों टाइप का देखिए, दोनों तरफ से इसको इंस्टॉल करने की विधि बताई गई है। इसके बाद हम निकालते हैं अगला इसका जो पार्ट है वो है ये हमारे ड्रॉर्स के जो चैनल्स हैं वो चैनल्स हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे तो ये हमारे दोनों स्लाइड्स, जो हमारे स्लाइडर्स हैं, जो हमारे जिसके ऊपर हमारे पल्ले फिट होते हैं, ये निकल के आते हैं। और जब हम बात कर रहे हैं 4 इंची की तो ये गैलरी उसके अंदर नहीं आती है। जब हम 6 इंची की बात करें तो ये सिंगल गैलरी आएगी, और जब 8 इंची की बात करेंगे तो ये डबल गैलरी इसके अंदर आएगी। कनेक्टर्स जैसा कि आप देखेंगे ये 4 इंची के साथ कनेक्टर आता है, और ये कनेक्टर इसका 8 इंची के साथ आता है। बाकी यहाँ पे इसको टाइट करने के लिए, इसको कवर अप करने के लिए ये हैरिसन का इन्होंने अपने नाम के साथ जो क्लिप दी गई है ये कवर क्लिप है। ठीक है जी, पीछे आगे वाले पल्ले को लगाने के लिए ये आपका कनेक्टर दिए गए हैं और कुछ स्क्रूज। ठीक है जी, ये इसकी अनबॉक्सिंग के अंदर पूरा मटेरियल निकला है। अब बात करते हैं इसको इंस्टॉल कैसे करा जाएगा। ये हमारे सामने हैरिसन के सारे प्रोडक्ट की पूरी प्रोडक्ट की एसेसरीज निकल के आ गई है। अब हम इसको पन्नियों से निकाल के देखते हैं कि इसकी इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हमने ड्रॉर चैनल निकाल के रखी है हमने। ये हमारे हमेशा राइट और लेफ्ट के कॉम्बिनेशन में आता है प्रोडक्ट, तो उसी के साथ हमारा अब अगला जो हमारा ये ड्रॉर के अपर साइड का पीस है ये हम निकाल रहे हैं। हमेशा राइट और लेफ्ट जैसा कि मैंने आपको बताया इस तरीके से आएगा और उसी तरीके से लगाया भी जाएगा। ये इसके साथ के कनेक्टर्स हैं। ठीक है जी, ये क्लिप और ये हमारे गैलरी। अब देखते हैं इसको इंस्टॉल कैसे किया जाता है। ये अब हम हमारे राइट साइड के पार्ट की बेसिकली इंस्टॉलेशन देखेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसके ऊपर ये राइट, ये हमारी गैलरीज हैं, इसके ऊपर राइट मार्क होता है। ठीक है जी, और इस प्रोडक्ट को अब हमारे पास इसे स्लाइडर जिसे हम कहते हैं, ये पल्ले की दाहिनी तरफ हम इसको आगे से ऐसे फिक्स कर देंगे, जो कि हम चलाएंगे। उसके बाद चला के देखेंगे तो ये ऐसे फ्री मूव करेगा। ठीक है, अब इसको जब हमने फिक्स कर दिया, इस पीस को हम लेके इसके अंदर यहाँ पे जो हमारी बोर्ड की थिकनेस हम लगाना चाहते हैं उस थिकनेस पे हम बोर्ड लगाएंगे। और बोर्ड लगाने के बाद ये जो पिन्स दी गई हैं इसके साथ में, इस पिन्स को हम एक एक करके अंदर को बंद कर देंगे, और दूसरा यहाँ से इसको बॉटम साइड से स्क्रू से टाइट कर देंगे। जब हमने इसको स्क्रू से टाइट कर दिया, पीछे से हम इस बोर्ड को 10 mm आगे रखेंगे। उस 10 mm में बताते हैं क्या किया जा सकता है, करा जाना चाहिए। ये कनेक्टर हमारा बैक साइड का जो हमारी बैक सपोर्ट के लिए दिया गया है, इस कनेक्टर को हम ऐसे फिक्स करते हैं इसके अंदर। जब हमने इसको फिक्स कर दिया तो यहाँ पे हमारा बैक सपोर्ट के लिए, जिसको हम 10 mm नीचे तक रख के एक बोर्ड फिट करेंगे। बोर्ड फिट कर देने के बाद हम इसको इस पीस के ऊपर बेसिकली जब हमें फिट करना होगा तो हम इसको लेके ऐसे लगा के लॉक कर देंगे। ठीक है जी, अब इसकी मूवमेंट हम देखते हैं। ये कितनी फर्म मूवमेंट है। ये पीस हमारा इस तरीके से फ्री चलना चाहिए। ये देखिए, अब इसको हमने करके देख लिया मूवमेंट को। अब हम इस पीस को इसके अंदर से निकाल लेते हैं। अब इस पार्ट को जब हम निकालते हैं, फ्री मूवमेंट चेक करने के बाद अब हम इसे निकालते हैं। निकालने के लिए आप ये देखिए, ये एक लीवर दिया गया है, इसको ऊपर को उठा के आप इसको आगे को लें और ऊपर ये पीस
बाहर निकल जाएगा हमारा। अब इसको इंस्टॉल करते हैं। ये हमने पिछले पल्ला और बॉटम का पल्ला हमने लगा लिया। अब बात करते हैं सामने का पल्ला कैसे लगेगा। तो सामने का पल्ला लगाने के लिए ये आप देखिए, इसके अंदर ये स्क्रू टाइप का मार्क दिया गया है। इसको आप पेचकस लेके आपको ये पेचकस से पकड़ के थोड़ा सा ऊपर को उठाना होगा। ये ऐसे देखिए ऊपर डाउन होता है, ये ऊपर को उठेगा। और ये जो हम कह रहे थे क्लिप एक इसके साथ कनेक्टर दिया गया है, इसको पहले यहाँ स्क्रू से हम फ्रंट पल्ले में टाइट कर लेंगे। और टाइट करने के बाद हम इसको यहाँ पे देखेंगे, ये देख पा रहे हैं आप, इसको ऐसे दब करके क्लिप हम टाइट कर देंगे। ये पीस हमारा यहाँ से टाइट हो जाएगा, जो कि आपको यहाँ से भी दिखाई देगा। ठीक है जी। बाकी ये जो दो स्क्रू इसके साथ दिए गए हैं, इस स्क्रू से आप इसकी राइट लेफ्ट और अप डाउन की मूवमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं। ये हमारा अब पीस तैयार है। जैसा कि अब इसके अंदर बात करते हैं गैलरी कैसे लगाई जाएगी। गैलरी लगाने के लिए हमारे को सबसे पहले ये देखिए, ये राइट साइड की गैलरी है। इस पल्ले को, इस चीज़ को हमने निकाला जो क्लिप है, यहाँ से स्क्रू लगा के हम इसे फ्रंट के पल्ले में कस लेते हैं एट हाइट लेवल। इसके हिसाब से हम हाइट लेवल देंगे। इसको लगाने के बाद हम इसको जब यहाँ से डाउन कर देते हैं, ये लॉकिंग करने के लिए हमने जैसा कि इस कनेक्टर से फिक्स कर दिया था। अब और पीछे की साइड में इसको कैसे फिक्स करेंगे, ये देखिए, ये जो स्पेस दिया गया है इसके अंदर हमारे ये जो राइट साइड लिखा है, इसको हम ऐसे आराम से डाल के नीचे की तरफ प्रेस करेंगे तो ये हमारा यहाँ से लॉकअप हो गया है। ये हमने पहली गैलरी लगा दी है। इसी तरीके से हम दूसरी गैलरी को लेके वो टॉप साइड से ऐसे लगा देंगे। ये हमारी दूसरी गैलरी भी लग गई है। ये हमारा पीस अब इस तरीके से तैयार हो गया है। ठीक है। तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा था, हमने अभी अपने टेंडम बॉक्स को अनबॉक्सिंग करा था और अब हम उसको देखते हैं कि ये इस डिस्प्ले के अंदर जब हमने इसे लगाया तो ये कैसे काम करता है। ठीक है। ये देखिए, ये जैसा कि हमने लगाया हुआ है, इसे खोला और इसको हम ऐसे छोड़ देते हैं तो ये अपने आप बंद होता है। जैसे कि स्लो क्लोज मूवमेंट है, आप जितना मर्जी देर से धक्का दे दीजिए, एंड में जाके ये अपने आप स्लो में मूव बंद होगा। जैसा कि हमने आपको बताया था कि इसकी इंस्टॉलेशन कैसे की जानी चाहिए, तो ये देखिए, हमने इसके लिए बॉटम का पल्ला लगा दिया है। पीछे से 10 mm की हमने गैप के लिए बात करी थी, तो ये 10 mm का गैप हमने इस तरीके से दे दिया है। फ्रंट के पल्ले को हमने प्रॉपर इसको ज्वाइन कर दिया है, जिसके अंदर गैलरी के लिए जैसा कि हमने बताया था कि क्लिप्स आपकी लगाई जाएंगी, तो गैलरी के लिए हमने क्लिप्स लगा दी है। अब देखते हैं कि इसको इंस्टॉल फर्दर और कैसे माउंटिंग की है। तो ये पीछे का पल्ला, बैक पैनल जो हमने पहले से तैयार करके रखा है, 3 स्क्रू लगा के, आप इसमें 5 स्क्रू तक लगा सकते हैं। और अब हम इसको लगाते हैं तो वो हम इस तरीके से इसके अंदर फंसा के, और ये देखिए हमने इस तरीके से डाउन कर देंगे। ये हमारा लॉक हो चुका है इस टाइम, जो भी हमारा निकल नहीं रहा है। अब इसके अंदर हम लोग गैलरी लगाएंगे, हम इसको देखेंगे। ये देखिए, साइडों से हम आपको गैलरी लगाना दिखाते हैं। तो अब हम ये गैलरी लगाएंगे। इसके अंदर गैलरी लगाने के लिए सबसे पहले जो हमने स्क्रू लगाया है यहाँ पे क्लिप, इसके अंदर फिट करेंगे इसे। और इधर साइड से ये देखिए, इसको हम इसके अंदर फिट करके ऐसे डाउन कर देंगे। ये हमारी एक गैलरी लगती है। इसको कवर करने के लिए हम स्लाइड करके इसको ऐसे कवर कर देंगे। अब हम ऐसे ही दूसरी गैलरी भी लगा लेंगे इसके अंदर। ये देखिए, डाउन किया हमने और इधर से इसकी लॉकिंग दे दी गई है और ये हमने लॉक कर दिया है। अब हम इसको घुमा के दूसरी साइड का गैलरी में लगा देते हैं। इसको हमने ऐसे घुमा लिया और इसी अगेन हमने इसको प्रेस किया और यहाँ से हमने गैलरी को लॉक कर दिया है। दूसरी गैलरी हम लोग ले लेते हैं अभी, इसके अंदर भी हम लॉक करेंगे इसे, टॉप साइड से लगा दिया और कवर में इसको कवर कर देते हैं। ये हमारा टेंडम बॉक्स है। जैसा कि हमने ये पहले स्लाइड्स लगा रखे थे, अब इन दोनों स्लाइड्स को पकड़ के हम लोग बाहर निकाल लेंगे और ये टेंडम बॉक्स हम इस तरीके से उठा के इसके ऊपर लगाएंगे और नीचे से इसके चैनल्स को पकड़ के, ये देखिए इस तरीके से इसकी आवाज़ आएगी और ये आवाज़ आने के बाद ये देखिए ये इस तरीके से बंद आराम से हो रहा है।
ये देखिए अभी हमने इंस्टॉल कर दिया था और ये मूवमेंट हम चेक कर लेंगे एक दो बार चला के। और ये इस तरीके से देखिए सॉफ्ट क्लोज बंद हो रहा है। ठीक है जी, ये हमारा टेंडम बॉक्स तैयार है।